एक गांव में एक किसान रोज अपनी सब्जियां बेचने जाता था। एक दिन उसने देखा, उसकी गाड़ी पर बैठा एक शरारती बंदर टमाटर उठाकर ऐसे देख रहा था जैसे गुणवत्ता चेक कर रहा हो। किसान बोला, ओए पैसे दे पहले। बंदर ने टमाटर वापस रख दिया, फिर जेब से केला निकालकर सामने रख दिया, जैसे बार्टर सिस्टम चालू कर दिया हो। किसान हंसते हंसते बोला, चल ठीक है बेटा, आज के रेट में ये ठीक है। बंदर खुशी खुशी केला खाता भाग गया और गांव वाले बोल उठे, ये बंदर नहीं, पूरा बिजनेसमैन है।